अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग। आई होप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज मैं आई हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। आजकल बच्चे बहुत ज़्यादा बीमार हो रहे हैं, सबको फीवर हो रहा है, फ्लू हो रहा है, कफ़ हो रहा है। तो बच्चे इसी वजह से कुछ भी नहीं खाते। घर में कुछ भी बनाओ तो वो मूड बनाते हैं, उनसे कुछ खाया नहीं जाता। और ये सही भी है, क्योंकि बच्चों को जब गला ख़राब हो तो उनसे कुछ नहीं खाया जाता है। तो इस टाइम पे आप अपने बच्चों को ये खिचड़ी बना के दें। ये मैं अपने स्टाइल से खिचड़ी बनाऊंगी, तो मैं भी से काफ़ी लोग मेरे जैसे ही बनाते हों। तो चले रेसिपी की तरफ जाते हैं। तो यहाँ मैंने राइस ले लिए थे। मैंने हाफ़ कप इतना राइस लिए थे और इसे हाफ़ कप मैंने ली थी मूंग की दाल। इनको मैं दोनों को डिप कर लूँगी पानी में 1 आवर के लिए। और यहाँ मैंने ले लिया था हाफ़ प्याज, मीडियम साइज़ का था प्याज, तो हाफ़ प्याज ले लिया था। ये मैंने ज़ीरा ले लिया है, इसके अंदर कड़ी पत्ता है और दालचीनी है, ये देखें। तो इस साइड पे है काली मिर्च, नमक और गरम मसाला। काली मिर्च मैंने ली है हाफ़ टी स्पून, नमक मैंने हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा और गरम मसाला हाफ़ टी स्पून से कम। तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। और चलें हम पहले राइस को और मूंग की दाल को डिप करते हैं। तो यहाँ मैंने राइस को और दाल को दोनों को डिप करके रख दिया है। इनको मैं 1 आवर के लिए डिप करके रखूँगी। तो यहाँ मैंने कुकर के अंदर ऑयल डाल दिया है और अब मैं इसको मेल्ट होने दूँगी। तो ऑयल हो गया, अब इसके अंदर मैं डालूँगी प्याज। और प्याज को मैं तब तक पकाऊँगी जब तक इसका लाइट ब्राउन सा कलर नहीं हो जाता। तो लाइट ब्राउन सा प्याज हो चुका है, ये देखिए जैसे आपको नज़र आ रहा है लाइट ब्राउन सा हो गया। अब इसके अंदर मैं ये डालूँगी ज़ीरा। इसको मैं पकाऊँगी हल्का सा। अब मैं इसके अंदर डालूँगी राइस। अब मैं इसके अंदर डालूँगी दाल। देखिए राइस और दाल मैंने डाल दिए, इनको मैं हल्का सा पकाऊंगी। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी सारे मसाले और इसको मैं अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी पानी, इतना कि जिसमें दाल और राइस डिप हो जाएं। और इसको फिर मैं वेट दे दूँगी तकरीबन 10 मिनट के लिए, क्योंकि मुझे पतली सी खिचड़ी बनानी है, खड़ी खड़ी नहीं बनानी है, थोड़ी गुली गुली सी बनानी है। इसलिए मैं अब इसमें डालूँगी थोड़ा सा और पानी और उसके बाद इसको मैं दे दूँगी वेट। तो ये देखिए मैंने वेट दे दिया। आप चाहें तो इसको पतीले में भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने इसे कुकर में बनाया है। और मीडियम देखें, नॉर्मल मीडियम है, मीडियम फ्लेम है सॉरी। और बस अब हम इसको 10 से 15 मिनट्स के लिए वेट देंगे, तो उसके बाद चेक करेंगे। बाकी आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। आपने खड़ी खड़ी खिचड़ी बनानी है तो आप वो उस तरह भी बना सकते हैं। अगर आपने थोड़ी सी पतली खिचड़ी बनानी है, आपके बच्चे नरम खिचड़ी पसंद करते हैं, पतली गुली हुई सी, तो आप उस तरह भी बना सकते हैं। तो ये देखिए मेरी खिचड़ी रेडी हो गई है। मैंने आपसे कहा था मैं 5 से 10 मिनट्स के अंदर ओपन कर लूँगी, तो मैंने 5 से 10 मिनट्स के अंदर लिड ओपन कर दिया था। तो देखिए कितनी अच्छी बन गई है। तो चलें मैं इसको प्लेट में निकाल के आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए कितनी अच्छी बनी है, कितनी मज़े की बनी है। तो आप लोगों ने भी मेरी रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी है और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। तो ये खिचड़ी आप खुद भी खाएं, अपने बच्चों को भी खिलाएं। आजकल बच्चे सब बीमार हैं, तो ये उनके लिए बहुत अच्छी है, उनके गले के लिए बहुत अच्छी है, उनको खा के भी बहुत सुकून होगा इससे। तो अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना है और अपना बहुत ख्याल रखना है। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।